हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल एवरीडे न्यू में। दोस्तों, रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है। जी हाँ दोस्तों, इस अपडेट में आपको बताया गया है कि रेलवे ग्रुप डी का जो परीक्षा है कितने दिनों तक चलेगी। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों। और जो लोग इस चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दें, क्योंकि रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट आपको मिलती है इस चैनल पे। कोई भी न्यूज नोटिफिकेशन आता है सबसे पहले वीडियो लेके आते हैं। एक बात और फ्रेंड्स, अगर आप लोग घर बैठे बैठे किसी भी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करते हो तो आप हमें अनअकैडमी पे फॉलो कर सकते हो। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके हमें फॉलो कर लीजिए। वहां पे लगभग आपको 2000 से ज़्यादा लोग इसका फायदा घर बैठे बैठे उठा रहे हैं। आपको वहाँ पे मैथ्स, रीजनिंग, जीके और करंट अफेयर्स की वीडियो मिलती है। वहाँ से आप हमें पर्सनली कॉन्टैक्ट और चैट भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं जो आपकी न्यूज़ आज आई है। आज आपकी न्यूज़ जो है दोस्तों वो दैनिक भास्कर में आई है और रायपुर की ये न्यूज़ है। तो पढ़ लेते हैं इसको। रायपुर सहित देश भर में 17 सितंबर को होने वाली रेलवे की ग्रुप डी परीक्षा में पहली बार उम्मीदवारों को प्रवेश पत्र के साथ उनके परीक्षा केंद्र की लोकेशन का गूगल मैप लिंक दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा उसमें आपको गूगल मैप की लोकेशन भी दी रहेगी। उसमें इस परीक्षा में छत्तीसगढ़ से 2 लाख से ज़्यादा युवा शामिल रहे हैं। रेलवे ने उम्मीदवारों को जो एडमिट कार्ड जारी किया है, पहली बार उसमें गूगल मैप के जरिए बताया गया है कि उनका परीक्षा केंद्र कहाँ है। पहली बार ऐसा इतिहास में हो रहा है दोस्तों कि आपका जो एडमिट कार्ड है उसमें गूगल मैप के जरिए एक लिंक है, उसमें आपको बताया जाएगा। उसमें लिंक एक दिया रहेगा, उसको क्लिक करके आप चेक कर सकते हो कि कहाँ आपका परीक्षा केंद्र गया है। दूर दराज के परीक्षार्थी आसानी से परीक्षा केंद्रों तक पहुंचे, इसीलिए यह सुविधा शुरू की गई है। रेलवे अफसरों ने बताया कि परीक्षा के 4 दिन पहले अर्थात 13 सितंबर से उम्मीदवार अपना ई कॉल लेटर डाउनलोड कर सकेंगे। उसके बाद नीचे देख लेते हैं। नीचे यहाँ पे दिया गया है कि रेलवे ग्रुप डी के 1159 पदों के लिए 17 से 62,000 से ज़्यादा पदों के लिए 1.89 लाख उम्मीदवार हैं। और ये बिलासपुर के 1159 पद हैं। तो दोस्तों, ये बिलासपुर के बारे में बताया जा रहा है कि बिलासपुर में आपका 1159 पद हैं, उसके लिए कितना फॉर्म भरा जाए। ग्रुप डी के विभिन्न पदों के लिए पूरे देश में यह परीक्षा पदों के हिसाब के साथ साथ होगी। देश भर में 62,907 पदों के लिए 1,90,00,000 उम्मीदवार परीक्षा देंगे। आरआरबी बिलासपुर में इन पदों की संख्या इतना है और छत्तीसगढ़ के 2,04,000 उम्मीदवार परीक्षा देंगे। उसके बाद नीचे आपका दिया है कि कितना दिन एग्जाम चलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे 49 दिन तक चलेगी आपकी परीक्षा। रेलवे की यह परीक्षा 17 सितंबर से शुरू होकर 14 दिसंबर यानी कि 49 दिन तक चलेगी। जी हाँ दोस्तों, आपका फर्स्ट फेज में बताया गया था कि 17 सितंबर से लेकर आपको 16 अक्टूबर तक एग्जाम चलेगी। उसके बाद 16 अक्टूबर के बाद वालों लोगों का चलेगा और आपको 14 दिसंबर तक, आप लोग देख सकते हो, 14 दिसंबर तक एग्जाम चलेगी। 49 दिनों तक परीक्षा 3 पाली में होगी। देश भर में 407 परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। रायपुर, बिलासपुर, भिलाई, दुर्ग और नागपुर में बने परीक्षा केंद्र में रोजाना 18,843 उम्मीदवार परीक्षा में शामिल होंगे। आपको बता दूं दोस्तों कि 49 दिन तक आपकी परीक्षा चलेगी और इसमें बीच में बहुत सारे गैपिंग भी मिलेंगे। आपका दशहरा, दीपावली, ये सब आपका फेस्टिवल आ रहा है तो उसमें आपको छुट्टी भी मिल जाएगी बीच में, तो उस समय एग्जाम नहीं होगा। इसी दिन आपका लगभग लगभग 50 दिन के आसपास तक एग्जाम चलेगा। तो दोस्तों, ये थी न्यूज आपकी जो आई थी आपको दैनिक भास्कर में। तो इसी तरह के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। अभी आपको बता दूं दोस्तों कि SC ST का ट्रेवल पास अभी तक उसका ऑफिशियल लिंक जारी नहीं किया गया। जैसे ही आता है वीडियो लेके आऊंगा। उसके बाद आपको जो मॉक टेस्ट का लिंक है वो भी नहीं प्रोवाइड किया गया है, उसके लिए भी वीडियो मैं लेके आऊंगा कि कैसे स्टेप बाय स्टेप आप लोग मॉक टेस्ट दें और मॉक टेस्ट देना जरूरी है या फिर नहीं है, नहीं दे तो भी चलेगा। तो इसके लिए मैं वीडियो लेके आऊंगा। तो बने रहे हमारे साथ इस चैनल पे। जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहे हमारे साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट अपडेट में। तब तक के लिए बाय।